कंपनी में दोनों मिला नहीं। और ये ब्लैक गाड़ी वाला बंदा बड़ी गाड़ी बुला रहा है, क्या चक्कर है? इस बंदे ने तो 2 कट मार रहा है। देखो हो गाड़ी भी बॉम्ब है यार। वो देखो देख लो ओवरटेक कैसे करता है यार ये। मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि कोई अपना ही दोस्त। ओ देखो भाई, ओ भाई क्या अंदर बैठा कौन है? नहीं ऐसे